वो देखिए डॉक्टर साहब कैसे खांस रहा है। देखा डॉक्टर साहब, ये ऐसे ही दिन भर खांसता रहता है। अबे तू टेंशन मत ले, आज साले को ऐसा इंजेक्शन लगाऊंगा जिंदगी भर का उसका खांसी दूर हो जाएगा। भाई तू पहले इसका पैर पकड़। जब तुमको पता था इतना खांसी है तो तुमको बांध के रखना चाहिए था। अच्छा। सारी बात